दोस्तों नमस्कार। डेटसन रेडियो चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं डेटसन रेडियो, जो पुराना वाला मॉडल है उस गाड़ी के अंदर एक डैशबोर्ड वाइब्रेशन और नॉइज़ की प्रॉब्लम थी जो बहुत मेजर थी। ठीक है, आज मैं उसको पूरा तरीके से समझाने वाला हूँ। वो प्रॉब्लम आती किस वजह से है और वो किस जगह से आती है, उसके लिए डैशबोर्ड खोलना पड़ेगा या नहीं खोलना पड़ेगा, या डीलर पे जाके वो ठीक होगा, या आप उसको आफ्टर मार्केट भी ठीक करा सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं बता दूं, जो पुरानी वाली डेटसन रेडियो में प्रॉब्लम्स थी मेजर, ठीक है, एक तो एचवीएसी यूनिट हो गया, वो बार बार उसका फ्लैप हार्ड हो जाता था। उसके लिए पहले तो क्या होता था, जब शुरू शुरू में डेटसन रेडियो पुरानी वाली जो आई थी उसमें यूनिट को रिप्लेस कर दिया जाता था। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसमें यूनिट रिप्लेस नहीं होती थी। उसके बाद उनको वो वहाँ से एक मेल आया, मतलब डीलर डेटसन से, कि भाई अब इसको रिप्लेस मत करो, आप इसको रिपेयर करके दो। ठीक है, वो रिपेयर होने लग गया। एक तो ये एचवीएसी यूनिट की मेजर प्रॉब्लम थी। दूसरा डैशबोर्ड की जो पत्ती टूट जाती थी, जिसके लिए आज हम बात करने वाले हैं। आज तरीके से समझाऊंगा। पुरानी वाली डेटसन रेडियो गाड़ी है, कहाँ से वो टूटता है, कैसे उसमें प्रॉब्लम आती है और कहाँ उसको क्या करना होता है उसमें जो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाए। ठीक है। एंड तीसरी प्रॉब्लम थी एक्सीलेटर पैडल की। एक्सीलेटर पैडल तो आपको पता ही होगा, आपने कई बार रिप्लेस कराया होगा। ठीक है ना। एंड और भी एक दो ठीक ठीक सी प्रॉब्लम थी गाड़ी के अंदर, जैसे अपना एचवीएसी यूनिट हो गया, डैशबोर्ड हो गया, एक्सीलेटर पैडल हो गया। ये तो तीन मेजर थी ही थी। हर दूसरे तीसरे महीने एक्सीलेटर पैडल बदलवाने जाना पड़ता था। बट जो नई वाली डेटसन रेडियो गाड़ी आई है, इसमें ये तीनों प्रॉब्लम जीरो कर दी है मेरे हिसाब से तो, क्योंकि 6-7 महीने हो गए और मैं उस दिन के बाद से इस गाड़ी पर नज़र बनाए रखे हुए था। मेरा दोस्त है एक निसान डीलर पे, मैं बताऊंगा नहीं नाम एक्चुअली, सॉरी। तो उसको मैंने बोला हुआ था कि इन तीनों चीज़ों में कोई भी प्रॉब्लम आती है, जैसे डैशबोर्ड से रिलेटेड डेटसन रेडियो में आती है नई वाली में, या एचवीएसी से आती है, या फिर क्लच से एक्सीलेटर पैडल से रिलेटेड आती है, तो मुझे ज़रूर बताना। मैंने उसके पास फ़ोन भी किया था, पर आज तक इन तीनों से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आई। इसका मतलब नई वाली डेटसन रेडियो में ये प्रॉब्लम जीरो हो गई हैं। तो बस मैं ये रेकमेंड करने की कोशिश करूंगा आपको, अगर आप डेटसन रेडियो ले रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि गाड़ी लेने के लिए, तो नई वाली ही गाड़ी लें, जो आप पुरानी वाली गाड़ी में जो प्रॉब्लम्स थी उनको फेस ना कर पाएँ। ठीक है, तो अब आते हैं टॉपिक पे जिसके लिए हम इस वीडियो को बना रहे हैं। ठीक है, तो अभी होता क्या था, जब हम गाड़ी लेके चल रहे हैं रफ रोड पे, अचानक हमारी गाड़ी का वाइब्रेशन करने लगता था डैशबोर्ड। ठीक है, और वो टूटता किस जगह पे था, मैं उस चीज़ को भी आपको दिखा देता हूँ इस वीडियो में। ठीक है, मैं इसके लिए आरसी के लेके आया हूँ। ठीक है, और पूरा प्रोसेस इसमें आपको समझाऊंगा किस तरीके से करना है। मैं इसके ऊपर ही कैमरे का फोकस लेता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलो। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया था कि ये आरसी के है, बट ये है टेक्निकल सर्विस बुलेटिन। ठीक है, ये हर गाड़ी के लिए आता है। किसी भी गाड़ी में कोई नई प्रॉब्लम आ जाए, जैसे इस गाड़ी में इसकी प्रॉब्लम थी, डैशबोर्ड वाइब्रेशन की बहुत कंप्लेंट थी, तो डीलर ने क्या किया, डेटसन ने क्या किया कि एक इस तरीके की आरसी के सॉरी टेक्निकल सर्विस बुलेटिन लॉन्च कर दिया कि भाई इस तरीके से यहाँ से पत्ती टूटती है, इसको इस तरीके से रिपेयर करना है। ठीक है, अब इसकी मैं आपको लोकेशन बता देता हूँ। ये लोकेशन है, जब आपकी लेफ्ट हैंड साइड में आप डोर खोलोगे, डोर खोलने के बाद ही आपने देखा होगा फ्यूज़ बॉक्स लगा होता है लेफ्ट हैंड साइड में। इस फ्यूज़ बॉक्स की वीडियो मैंने डाली हुई है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप देख लेना। दोनों का ही डाल दूंगा मैं लिंक। ठीक है, आप इंजन रूम वाले का भी और डैशबोर्ड वाले का भी, जो डैशबोर्ड के नीचे होता है। बहुत फ़ायदेमंद वीडियो है फ्रेंड्स, आप उसको देख सकते हैं और आपके बहुत ही काम आने वाली है। तो मैं इसको बता देता हूँ इसमें होता क्या है। होता ये है फ्रेंड्स, यहाँ आप देखिए, यहाँ पर ना एक बॉडी के अंदर ये जो फ्यूज़ बॉक्स है, इसके बिल्कुल जस्ट पास में आगे की साइड में ना, यहाँ पर इस एरिया में यहाँ एक पत्ती लगी होती है। ठीक है, और उसी पत्ती में क्या होता है, 10 नंबर के बोल्ट के थ्रू, ये देखिए 10 नंबर का बोल्ट, ये जो है इस बोल्ट में डैशबोर्ड हमारा टाइट हुआ रहता है। ठीक है, अभी क्या होता है, ये पत्ती ना डैशबोर्ड के साथ ही टूट के बाहर आ जाती है पीछे की साइड में। अब जब ये टूट गया डैशबोर्ड पे, क्या रहा, अब कुछ सपोर्ट नहीं है, तो वो हिलेगा और बुरी तरह आवाज़ करेगा। मैं आगे दिखाता हूँ होता क्या है इसमें आगे। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर ये पत्ती लगी हुई होती है और यहाँ ये ब्रैकेट आप देख रहे हैं ना, इसके अंदर फ्यूज़ बॉक्स लगा होता है अपना। तो ये वाली पत्ती, इसके ऊपर यहाँ डैशबोर्ड लगा हुआ होता है, बिल्कुल कवर होके। एक बोल्ट डैशबोर्ड का यहाँ होता है, ठीक है, एंड एक बोल्ट यहाँ होता है।
और इसी बोल्ट, ये जो वाली पत्ती है ये यहाँ से जड़ से टूट जाती है, ये इस एरिया में से ना टूट के यहाँ सिर्फ एक वेल्ड हुआ रहता है इस पे खाली, और इसी एक वेल्डिंग पे लगी रहती है, और ये टूटने की वजह से ना डैशबोर्ड हिलने लगता है। अभी यहाँ आपको मैं एक चीज़ और बता दूँ, इसके लिए इस पत्ती को जब हम रिपेयर करेंगे या दोबारा वेल्ड करेंगे तो इसको यहाँ जो डैशबोर्ड है ना ये उतरा हुआ दिखाया हुआ है, इसको डैशबोर्ड को उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एंड इसको करना क्या है, हमें यहाँ पर इसको दोबारा से वेल्डिंग करना होता है इसी पत्ती को। अगर ये पत्ती नहीं है तो दूसरी आ जाती है, वो उसको वेल्डिंग कर देते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ आगे। जो पहली पत्ती थी जो ओरिजिनल जैनमल प्लांट से बन के आती थी, यहाँ पर सिर्फ एक वेल्ड होता था, और ये क्या होता था, इस वेल्ड को झेल नहीं पाती थी डैशबोर्ड के वेट से। अभी क्या होता था, वो टूट के पत्ती पीछे आ जाती थी, इसी वजह से वाइब्रेशन करता था, नॉइस करता था और डैशबोर्ड बुरी तरह हिलता था। उसके बाद आफ्टर जब उसको दोबारा वेल्डिंग किया तो यहाँ पर एक बार फिर से वेल्डिंग करने के बाद 3-4 जगह 6-6 mm वेल्डिंग कर दी, ठीक है फ्रेंड्स। एंड उसके बाद दोबारा से बोल्ट को टाइट कर दिया, और वेल्डिंग करने के बाद इसको फ्रंट साइड से देखिए इस तरीके से वेल्ड करना होता है, तीनों तरफ से 1 2 3 यहाँ पे, एंड बैक साइड से ऐसे दिखेगा ये वेल्डिंग होने के बाद, और इसी एरिया में हमें उसको वेल्डिंग करनी होती है। और एक चीज़ और बता दो, यहाँ पर हमें डैशबोर्ड को उतारना नहीं होता है, बिना डैशबोर्ड उतारे भी ये वेल्डिंग हो जाती है फ्रेंड्स, ठीक है। एंड ये स्पॉट मैं आपको दिखा रहा हूँ कहाँ कहाँ वेल्डिंग करनी होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसमें यही सारा खेल था, इस पत्ती की वजह से, टूटने की वजह से बार बार हमारी गाड़ी का डैशबोर्ड वाइब्रेशन करता था और आवाज़ आती थी। एंड इसके बाद भी इसको जब हमने काम को किया, इसके बाद भी एक ये जो हमने इसमें वेल्डिंग वगैरह किया है, डैशबोर्ड फिर भी कामयाब नहीं हुआ था। उसके बाद भी एक चीज़ और लगाई गई थी आगे, वो भी मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ। तो फ्रेंड्स मैं आशा करता हूँ आपको कुछ तो समझ में आया होगा कि डैशबोर्ड की अगर वाइब्रेशन आ रही है या उसमें ज़्यादा कोई नॉइस आ रही है तो किस जगह से उसकी वेल्डिंग टूटती है और हमें किस तरीके से करना होता है। इसके लिए मैं आपको बता दूँ, डैशबोर्ड को उतारने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हल्का सा फ्यूज़ बॉक्स निकाल के और पीछे कर देना होता है, वहाँ स्पेस बन जाता है, ठीक है। जो डेंटर होता है वो कर देगा अपने आप जो वेल्डिंग करता है, ठीक है। मैंने भी बहुत अपनी गाड़ियों में कराया था, ऐसा नहीं है कि डैशबोर्ड खोलेंगे, पर साथ में बहुत सारे प्रिकॉशंस लेके रखना होता था कि गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम ना हो। एबनॉर्मल पानी लेके बैठना होता था, गीला कपड़ा करके रखना होता था। 2 मिनट का काम था, सिर्फ 2-3 टाके लगते थे, लगने के बाद उस पर बोल्ट भी टाइट कर देते थे, ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती थी कुछ दिनों के लिए। उसके बाद जब ये प्रॉब्लम प्रॉपर सॉर्ट आउट नहीं हुई उस वेल्डिंग से, क्योंकि वो चलता रहता था, कुछ दिनों बाद वो वेल्ड भी छूट जाता था, वो बॉडी पे से ही टूट के बाहर आ जाता था। अब उसके बाद एक और इनोवेशन किया डैटसन ने, हुआ क्या, इस तरफ वेल्डिंग कर दी और बीच में इस तरफ वेल्डिंग कर दी। अब उसके बाद क्या रहा, फिर भी वो बीच में से हिलता था, ठीक है। उस रीज़न क्या था इसके बार बार टूटने का, आप देखना मारुति की हो या किसी और ब्रांड की गाड़ी हो तो उसमें क्या होता था, डैशबोर्ड के नीचे ना एक बेस देते हैं, बेस जो डैशबोर्ड उसके ऊपर रखा रहे, ठीक है। पर इसमें क्या था, स्टीयरिंग रैक के पास तक, मतलब जो स्टीयरिंग है अपना वहाँ तक, बीच में आधे हिस्से तक ही वो बेस था, ठीक है, जिसके ऊपर क्लस्टर मीटर रखा रहता है डैटसन रेडिगो में। वो पूरी रोड जो है वो आगे तक नहीं थी, तो डैशबोर्ड का सारा वेट उस पे आ जाता था पत्ती के ऊपर, वो बार बार इसी वजह से टूटती थी। एंड उसके बाद फ्रेंड्स एक और काइजन किया डैटसन ने कि एक 12 mm की पत्ती आती थी, 10 से 11 mm की, उसको काट के ना डैशबोर्ड के बिल्कुल बीचों बीच लगाया था बॉडी में टाइट करके। उस वीडियो को भी मैं जल्दी लेके आ रहा हूँ, उसमें भी आपको समझाऊंगा कि ये इस वजह से बार बार ये प्रॉब्लम आती थी कि इस पत्ती की वजह से बाद में डैशबोर्ड रुका, ठीक है। एंड जो अब नई वाली डैटसन रेडिगो आई है उसमें वो पूरा रोड दिया हुआ है जो आगे से डैशबोर्ड के अंदर कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके फ़ायदे से रिलेटेड होगी, ठीक है। तो आशा करता हूँ मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों, थैंक यू।